हाय गाइस। आज मैं आपको बच्चों के लिए टॉय फ्रिज और उसमें रखा हुआ सामान ये गाइस मैंने ये थर्मोकोल का बॉक्स लिया है फ्रिज बनाने के लिए। ये देखिए ये मैंने इसको कवर कर दिया है सारा। इसका ये बैक है और ये पर्पल कलर से बैक पे भी और फ्रंट पे भी मैंने बाहर से जो है पर्पल कलर से ये पेपर जो है चिपका दिया है। ये देखिए इस तरीके से। ये जो मैंने थर्मोकोल का ढक्कन लिया है ये जो है इसको भी मैंने कवर कर दिया बाहर से। और ये जो मैंने हैंडल बनाया है ये पायलट पेन का ही हैंडल है। ये देखिए ये वाला मैंने इसमें से काट के इसमें से निकाल के मैंने ये थर्मोकोल में दबा दिया है ताकि रियल लुक आए। और ये जो फ्रिज का ही मैंने ये निकाल के यहाँ चिपकाया है और कवर कर दिया है। ये देखिए अब इसको हम खोल के दिखाते हैं आपको। ये देखिए ये मैंने खोल दिया है। ये जो है ये फ्रिज का कवर है अंदर से। ये देखिए ये मैंने फ्रिज का ये फ्रीजर सा बनाया है जिसमें बर्फ़ जमाते हैं। इसको बनाने के लिए ये गत्ता लिया है, गत्ते के ऊपर पर्पल कलर कर दिया है। और ये देखिए मैंने ये किस तरीके से एडजस्ट किया है। मैंने ये तार ली, वो जो जाली पे लगी होती हैं तारें, वो तार लेके मैंने थर्मोकोल पे लगा के फिर इसको जैसे कॉपी का कवर होता है ना उसका जो हाँ जी उसका जो कपड़ा होता है वो गत्ते पे लगा होता है वो मैंने काट के इस पे लगाया है। ये देखिए और ये देखिए हाँ जी ये देखिए ये जो है कॉपी का ये वाला जो कपड़ा सा है ये मैंने यहाँ पे काट के यहाँ लगाया है। और इसी कपड़े के ऊपर जो है देखिए तार लगा के मैंने इसको एडजस्ट किया है। एक्चुअली मैं ये बना चुकी थी इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। ये देखिए तार निकाली मैंने इसमें और कपड़े से एडजस्ट करके ये देखिए ये इस तरीके से बन गया। और अब जो है इसके बाद ये देखिए ये मैंने पेन का ही पीछे का ढक्कन लिया और इसके जो हाँ जी ये देखिए इसके पीछे छेद करके मैंने इसमें से तार डाल के और ये गत्ते के अंदर डाल के इसको फिक्स कर दिया। ये देखिए ये तार लगी है। ये देखिए ये इस तरीके से इसका हैंडल बन गया है फ्रिज का। ये जो मैंने इस ढक्कन को एडजस्ट करने के लिए जोड़ने के लिए लगाया है ये है एक कॉपी का ये वाला। ये मैंने फाड़ लिया कपड़ा। ये देखिए ये फाड़ के मैंने इन बीच में इसको लगाया जैसे कॉपी पे कवर करते हैं सेम इसी तरीके से यहाँ और यहाँ पर फेविकोल लगा के इसको एडजस्ट कर दिया ताकि ये मूव हो सके। जैसे कॉपी खुलती है सेम वैसे ही देखिए इस तरीके से। अब जो है ये मैंने 3 हैंडल लगाए हैं। ये देखिए कैसे ये मैंने कॉपी का गत्ता काटा इसी के नाप से और इसको फेविकोल से दोनों कोनों को चिपका दिया। ये देखिए गत्ते के 3 लाइन ली मैंने और तीनों लाइन को काट के यहाँ लगा दिया। और मैंने नीचे जो है 2 छेद कर दिए हैं। ये देखिए इन दोनों छेदों में मैंने गत्ता इसी नाप का काटा और उसको भी मैंने पर्पल कलर से ये देखिए इस तरीके से काट दिया और यहाँ पर इन तीनों छेदों में एडजस्ट कर दिया है। और हाँ जी ये देखिए अब जो है ये देखिए इन तीनों को मैंने काटा। ये देखिए ये तीनों कट गए और इस पर मैंने पर्पल कलर की शीट लगा दी और इसमें एडजस्ट कर दिया इसको। ये देखिए किस तरीके से। ये देखिए ये बन गया इसका बॉटल रखने की जगह बन गई। ये वाला ये भी मैंने लगा दिया है। ये देखिए इस तरीके से। हाँ जी
ये देखिए मैंने ये तीनों लगा दिए हैं। अब जो है ये गत्ते का मैंने इसी नाप का, ये देखिए एक ये इस तरह, ये देखिए इस तरीके से दो मैंने अब वो बनाने हैं स्टैंड से। ये देखिए मैंने इसी नाप का लिया है और इस पर कवर कर दिया है। और अब हम इसको इसमें एडजस्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से फ्रिज में सामान रखने के लिए मैंने, ये देखिए इस तरीके से मेरा फ्रीजर भी बन गया। और बीच में जो है यहाँ हम टोकरी फिक्स कर सकते हैं। और इसमें जो स्पेस बना है, ये देखिए यहाँ पर हमने इसको डाल दिया। ये देखिए थोड़ा सा इसे नीचे करके, ये नीचे करके इसको एडजस्ट कर लेंगे। और नीचे हम इसको टोकरी, वेजिटेबल्स की टोकरी बनाएंगे। ये देखिए फ्रीजर है, ये देखिए फ्रीजर से आराम से मूव हो रहा है। ये देखिए मैंने टोकरी बनाई है, ये प्लास्टिक की कोई भी बकेट वगैरह जो मिलती है। ये देखिए इसमें वेजिटेबल्स डाल के ये टोकरी बन गई है। अब मैंने नीचे क्या बनाया है, नीचे थर्मोकोल के मैंने 4 टुकड़े काटे हैं। ये देखिए मैं दिखाती हूँ, ये 4 टुकड़े मैंने काटे हैं और फेविकोल से इसको चिपका दिए हैं। ये देखिए, और ये हमारी टोकरी के साथ ये बन गया फ्रिज। और ये देखिए ये पूरी मजबूती से चिपक गया है। अब इसका हम बताते हैं सामान कैसे बनाया है। फ्रिज में रखा सामान, ये हर्शीज़ बनाई है। यह हर्शीज़ बनाने के लिए खाली बॉटल, जिसको हमने यहाँ से कट किया है, ये देखिए इस तरीके से मैंने कट कर दिया है। ये देखिए इस तरीके से मैंने बॉटल ली, इसमें कलर कर दिया है। ये देखिए वाटर कलर लिया है मैंने इसी कलर का, और इस पे वाटर कलर करके इस पे, ये देखिए कैप में भी वाटर कलर किया है इसी रंग का। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसका प्रिंट आउट निकाला है और यहाँ पर इसको चिपका दिया है, जिससे हर चीज़ की लुक आए। ये देखिए इस तरीके से। अभी किट कैट की बारी है। ये देखिए हमने किट कैट बनाई है, इस पे मैंने कलर कर दिया है। ये छोटे से 2 बॉक्स लेके इस पे ऊपर से कलर कर दिया है, रेड कलर और बीच में वाइट कलर, और इसके ऊपर किट कैट ये बिस्किट पर रैप करके ये बनाया है। ये हमने कैसे बनाया है, इसके अंदर हमारा जो इरेज़र है, इरेज़र जो है बच्चों का लंबा इरेज़र है, या आप गत्ता भी ले सकते हैं। इस तरीके से नाप के हमने ये लिया है और ये इस तरीके से हमने इसको बंद कर दिया, स्टेपलर कर दिया है। ये देखिए यहाँ पे मैंने स्टेपलर किया हुआ है, ये ऐसे करके बंद हो गया और ये बन गया हमारा बिस्किट। 2 बिस्किट्स बनाए हैं। ओरियो कैसे बनाया है, हमने कोई भी गत्ता लिया है, इसी पे बिस्किट का जो कवर है इस पे हमने स्टेपलर करके बनाया है और ये हमारा बन गया ओरियो बिस्किट। रियल जूस और आपका ये क्रीम, फ्रेश क्रीम बनाई है। ये देखिए ये कैसे हमने बनाई है। ये देखिए हमने पहले ये खाली पैकेट सा लिया है, इस खाली पैकेट को हमने कट करके इस पे हमने कलर किया है इस तरीके से, ये सारा कलर किया हुआ है। अब ये हमने कैसे बनाया है ये आपको दिखाते हैं। ये हमने जो टूथपेस्ट है, ये ढक्कन टूथपेस्ट की जो कैप है, इस पे हमने इसको हमने गरम चाकू करके ये कट करके ले लिया है और इस पर लगा दिया है। इसी तरीके से हमने इस पे भी ये लगा दिया है, जिससे थोड़ी सी रियल लुक आती है। ओके, ये कॉपी का मोटा सा गत्ता लिया है, उसको हमने अच्छी तरीके से बॉक्स बना लिया है और बॉक्स बनाकर ये हमने येलो कलर कर दिया है। ये देखिए हमने ये बॉक्स बना दिया है और इस पर हमने येलो कलर करके इसको आपका ये पाइप, क्या फ्रूटी का पाइप, अरे नहीं, ये फ्रूटी किससे लिखी है, स्केच पेन से हमने ये फ्रूटी लिख दी है।
अब ये जो है ये हमने स्ट्रॉ का पाइप काट के इस पे चिपका दिया है इसे टेप से और ये हमारी बन गई फ्रूटी। फेविकोल का ये पड़ा था हमारे पास, छोटा सा प्यारा सा हमारे पास एक पड़ा हुआ था फेविकोल का। इसको हमने खाली हो गया था तो इस पर हमने ये ब्लैक टेप लगा के ये कोका कोला का हमने ये लेबल लगा दिया है। और ये जो आपको मैंने बताया था कि ये इस तरीके से टूथपेस्ट का ये जो ढक्कन है ये वाला, ये ढक्कन का हमने रेड कलर कर दिया है और इसको इस तरीके से लगा दिया है। ये देखिए ये कोका कोला लग रही है बिल्कुल। लेबल खाली बॉक्स, ये जो हमारे पास जो खाली बॉक्स छोटे छोटे से पड़े रहते हैं, बच्चे खेलते हैं और उसको फेंक देते हैं, हमने इसको यूज़ किया हुआ है। इसी तरीके से हमने इसकी कैप बनाई है, वही जो टूथपेस्ट में हमने यहाँ से कट करके इसको इस पे लगा दिया गया है और ये हमने पूरी ये बना दिया है। और लिम्का का लेबल आपको कोई कुछ भी मिले उस पर ये लिम्का का लेबल लगा के आप बिल्कुल लिम्का का रियल लुक दे देंगे। ये देखिए ये हमारा जो फॉइल पेपर का जो हमारा रोलर बचता है, जो वेस्ट हो जाता है, उसको हमने यूज़ किया हुआ है। कॉटन का रोल भी कह सकते हैं। हाँ, इसको भी हमने यूज़ किया हुआ है। अब इसमें हमने क्या किया है, इस पर ये लेबल पड़ा था हमारे पास बॉटल का, खाली जीरे का हमारे पास पड़ा हुआ था, तो हमने वो रैपर जीरे का कोल्ड ड्रिंक का छोटा सा ये रैपर पड़ा हुआ था, हमने ये निकाल के ये इस पे लगा दिया है और इसको फॉइल पेपर से इसकी कैप बना दी है। ये देखिए ये हमारा बन गया जीरा। इसी तरीके से हमने ये रोलर काटा एक्स्ट्रा और ये हमने किसान का ये पाइनएप्पल स्क्वैश का लेबल लगा दिया है। इसमें ये देखिए फॉइल पेपर का हमने ये कैप लगा दी है। इसी तरीके से हमने ये भी लिया है और ये भी एक रोलर ही है, इस पे भी हमने इसका बैनर लगा दिया है और इस पर लेबल लगा दिया है, कैप लगा दी, कैप निकाल के दिखाओ। कैप भी लगा दी है। ये देखिए ये हमारे पास ये ढक्कन पड़ा हुआ था किसी का, तो हमने ये इसमें यूज़ कर लिया है। अब आइसक्रीम को कभी वेस्ट ना करें। ये देखिए अब आइसक्रीम का कुछ भी वेस्ट ना करें, ये जो ये लेबल सा है ये भी वेस्ट ना करें। ये हमने टोमेटो का वो बनाया है, ये टोमेटो का बनाया है। तो ये कैसे बनाया है हमने, हमारे पास जो कोलगेट वगैरह जो हमारी वेस्ट हो जाती है उसको हमने नीचे से कट करके ये ऊपर का पार्ट लिया है, उस पर हमने हमने प्रिंट आउट निकाला था 2-3 का और छोटा सा निकाला था प्रिंट आउट, तो ये उस पर लगा दिया गया है। ये देखिए और उस पर कलर भी लगा दिया है। ये देखिए ये इस तरीके से, ये यहाँ से खाली है। ये देखिए ये बिल्कुल रियल लुक दे रहा है। ये देखिए हमारी पेस्ट वगैरह बच जाती है, क्रीम पेस्ट हमारी जो बच जाती है, उसका जो ये रैपर है खाली, इसका हमने ये कलर करके इस पे ऊपर लगा दिया है ये, और ये इसकी कैप है। छोटा सा जो खाली बॉक्स पड़ा था इस पे भी हमने यही लेबल निकाल दिया और इस पे लगा दिया है ये छोटा सा, और इस पे कलर कर दिया है। ये हमारी अमूल की क्रीम बन गई है, आइसक्रीम बन गई है। ढक्कन का वो कवर, ये देखिए तरीके से हमने ये खाली जो पड़ा था डब्बा, ये इस तरीके से छोटे से पड़े थे, तो हमने ये इस तरीके से ये बना दिया है। ये देखिए ये देखिए ये हमारा ये खाली सा बॉक्स पड़ा था, इस पे भी हमने कलर किया है, और कलर करके जो है हमने इस पे लेबल लगा दी है। ये देखिए इसका भी हमने प्रिंट आउट जो है निकाला था और इस पे हमने लगा दिया है। ये देखिए इस पे आप कुछ सामान भी रख सकती हैं। ये देखिए ब्रेड बनाना सिखाएंगे। ये देखिए ये ब्रेड है, ये हमने जो ब्रेड्स आती हैं उसका जो हमारा ये छोटा सा ये जो होता है ये हमने कट करा है इसको और इस पर लगाया है। अब ये हमने कैसे बनाया है, इसके अंदर के छोटे छोटे से हमने
गत्ते के पार्ट काटे हैं। गत्ते के पार्ट ना हमने छोटे छोटे से कट करके इसको यहाँ पे, ये देखिए, कट करके हमने इसमें डाले हैं और इस पर पॉलीथीन से रैप करके ऊपर टेप लगा दी है। और यहाँ पर इसका ये ब्रेड का लेबल हमने, ये वाला जो ब्रेड का लेबल है ये वाला, ये हमने यहाँ पर लगा दिया है। ये देखिए ये बन गई हमारी ब्रेड। देखिए ये हमने मिल्क का वो बनाया है, ये देखिए मिल्क, इसमें मिल्क आता है, इसमें ये हमने बनाया है। हमने जैसे पेस्ट ली थी, आपको पता है हमने जो ये पेस्ट ली थी, इसका नीचे वाला हिस्सा जो है हमने ये वाला हमने यहाँ से कट करके ये वाली पेस्ट को हमने स्टेपलर करके लेबल लगा दिया है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसको स्टेपलर कर दिया है, ये देखिए बंद कर दिया है स्टेपलर से। और ये हमारा एक दूध का पाउडर बन गया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये देखिए ये बना है फ्रिज, और बच्चों के लिए, जो बच्चों को इतना खुश कर देता है। आज मैंने अपनी लड़की के लिए बनाया था, वो बहुत खुश हुई थी। अब आप भी बना के देखिए, ये बच्चे खुद भी बना सकते हैं। और आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।